Hello kids. Welcome to PS classes. Our objective is to create love for education. Let's begin with the video. हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है सभी बच्चों का मेरे चैनल पे। मेरा नाम है पिंकी सिंघल और मैं हूँ एक मदर टीचर। और जो स्टूडेंट्स आज पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं उनका भी बहुत बहुत स्वागत है। बेटा, अगर आप जानना चाहते हैं फोनिक्स के बारे में, अगर आप जानना चाहते हैं हर एक अल्फाबेट का साउंड, तो आप प्लेलिस्ट में जाके चेक करिए, आपको सभी अल्फाबेट्स का साउंड वहां पे मिलेगा। और हम कर रहे हैं अपने वॉवल्स के लॉन्ग साउंड, शॉर्ट साउंड हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो आज हम कर रहे हैं हमारे ओ का लॉन्ग साउंड। ओके, पिछले वीडियोस में बेटा फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको बताया था कि जब हमारे वॉवल ओपन होते हैं तो वो कौन सा साउंड देते हैं? अपना लॉन्ग साउंड देते हैं। तो हमने किया था ओपन वॉवल और हमने किया था VCE वर्ड्स। ठीक है, VCE मतलब वॉवल कॉन्सोनेंट ई वाला पैटर्न में जो हमारे वर्ड्स होते हैं हमने वो किए थे, जिसमें ई को हम मैजिकल ई भी बोलते हैं, जो पावर देता है हमारे वॉवल्स को ताकि वो अपना शॉर्ट से लॉन्ग साउंड बोल सके। ओके बेटा, तो चलिए आज हम करते हैं ओ ए और ओ ई का जो कॉम्बिनेशन है वो भी हमें लॉन्ग ई का ही साउंड देता है। ठीक है बेटा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ओ ए। ओ ए का जो कॉम्बिनेशन है बेटा, ये हमें हमेशा लॉन्ग ओ की साउंड देता है, लॉन्ग ओ की। तो ये वर्ड्स है, चलिए वर्ड्स रीड करते हैं। जैसे र, ओ, ड, क्या बना? रोड। वेरी गुड, रोड। क, ओ, ल, कोल। फाइन। ग, ओ, ल, गोल। ल, ओ, लोन। वेरी गुड। ब, ओ, ट, बोट। क, ओ, ट, कोट। ग, ओ, ट, गोट। तो देखा बेटा, इन सभी कॉम्बिनेशन में ओ ए का जो कॉम्बिनेशन है इन वर्ड्स में, ये जो कॉम्बिनेशन है ये हमें कौन सी साउंड दे रहा है? लॉन्ग ओ की साउंड दे रहा है। कौन सी साउंड दे रहा है बेटा? लॉन्ग ओ की साउंड। जैसे रोड, कोल, गोल, लोन, बोट, कोट, गोट। फाइन। तो इस तरह से बेटा जो हमारा ओ और ए का कॉम्बिनेशन है ये कौन सी साउंड देता है? लॉन्ग ओ की साउंड देता है। ठीक है बेटा, तो चलिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट क्या है? ओ ई। ओ ई का जो कॉम्बिनेशन है ये भी हमें लॉन्ग ओ का ही साउंड देता है। कौन सा देता है बेटा? लॉन्ग ओ का साउंड देता है। जैसे क्या वर्ड पढ़ेंगे? ट, ओ, टो। फाइन। फ, ओ, फो। ड, ओ, डो। ह, ओ, हो। व, ओ, वो। ज, ओ, जो। ठीक है बेटा, तो इन वर्ड्स में भी देखिए जो कॉम्बिनेशन है ओ और ई का, ये हमें कौन सा साउंड दे रहा है बेटा? लॉन्ग ओ की साउंड दे रहा है। कौन सी साउंड दे रहा है? लॉन्ग ओ की साउंड दे रहा है। और आप इन वर्ड्स की मीनिंग ढूंढिए। ठीक है, इन्हें रीड करने की प्रैक्टिस करिए। ठीक है बेटा, और ये तो कॉम्बिनेशन कॉमन है बेटा, बहुत कॉमन है। जो हमारे आगे के हैं इनमें वो इतने कॉमन नहीं है, बट ये ओ और ए का और ओ और ई का जो कॉम्बिनेशन है ये लॉन्ग ओ की साउंड देता है। और इससे रिलेटेड बहुत सारे वर्ड्स हैं बेटा। फाइन, तो आप इन्हें फाइंड आउट करिए। तो अब हम करेंगे इससे नेक्स्ट हम क्या करेंगे? ये नेक्स्ट जो जिनमें ये जो कॉम्बिनेशन है ये हमको क्या देते हैं? लॉन्ग ओ का साउंड देते हैं। ठीक बेटा, तो वो करते हैं। अब हम देखते हैं ओ डबल एल, ओल, ओल। फाइन। ओ डबल एल का जब कॉम्बिनेशन के साथ आता है तो ये हमको ओ की लॉन्ग साउंड देता है। फाइन। जैसे ओल, ओल। अब वर्ड क्या है? प, ओल, ओल, पोल। र, ओल, रोल। फाइन। ट, ओल, टोल। ड्र, ड्र, ओल, ड्रोल। और ये है के एन, के हमारा साइलेंट होता है तो कैसे पढ़ेंगे?
नोल, नोल, स्क्र, स्क्र, ये अगेन हमारा ब्लेंड है, स्क्र, ओल, स्क्रोल, फाइन, स्ट्र, स्ट्र, ओल, स्ट्रोल, ट्र, ओल, ट्रोल, बॉल, ये बॉल वाला नहीं है, बॉल खेलने वाला या बाउल नहीं, बॉल, समथिंग एल्स, बॉल, और ये मोल, फाइन बेटा, इसमें ओ डबल एल, फाइन। यहाँ पे इन सब वर्ड्स में जो ओ है ये अपनी लॉन्ग साउंड दे रहा है, ठीक है। तो जब ये ओ डबल एल का कॉम्बिनेशन आता है तो ओ अपनी कौन सी साउंड देता है, लॉन्ग साउंड देता है, जैसे पोल, रोल, टोल, ड्रोल, नोल, स्क्रोल, स्ट्रोल, ट्रोल, बॉल, मोल, फाइन। ओके बेटा, आप इन वर्ड्स के मीनिंग ढूंढिए, इससे आपका रीडिंग प्रैक्टिस भी अच्छा हो जाएगा, आपकी वोकैबुलरी भी अच्छी हो जाएगी। इन सब के मीनिंग्स हैं बेटा, ओके। इसका एक एक्सेप्शन है DOLL। अब यहां इसको डोल नहीं पढ़ेंगे बेटा, ये वर्ड है डॉल, ऑ की साउंड है इसमें, यानी ओ का शॉर्ट साउंड है इसमें, ठीक है, ओ का शॉर्ट साउंड है। डॉल, डॉ, ऑरेंज वाला, डॉल, डॉल, फाइन। तो ये एक वर्ड इसका एक्सेप्शन है। बाकी इन वर्ड्स में देखिए ओ डबल एल का जो कॉम्बिनेशन है उसमें ओ हमको अपनी लॉन्ग साउंड दे रहा है, फाइन। रीड कर लेते हैं, पोल, रोल, टोल, ड्रोल, नोल, स्क्रोल, स्ट्रोल, ट्रोल, बोल, मोल, फाइन बेटा। तो ये है वर्ड्स। नेक्स्ट हम करते हैं OLD के वर्ड्स, यानी OLD का जब कॉम्बिनेशन, यानी O के साथ L और D का जब कॉम्बिनेशन आता है तो O अपनी कौन सी साउंड देता है, लॉन्ग साउंड देता है। अब हम करेंगे OLD। OLD का जो कॉम्बिनेशन है, इटसेल्फ अ वर्ड, ये इसका वर्ड ही है, ओल्ड, ओल्ड मीन्स ओल्ड पर्सन, ओल्ड मीन्स बूढ़ा, फाइन। तो ये जो कॉम्बिनेशन है बेटा, इसमें जो हमारा O है वो O की लॉन्ग साउंड दे रहा है, जैसे ओल्ड, ओल्ड, फाइन। तो ओल्ड से हमें ये सारे वर्ड्स को याद रखना बड़ा आसान है बेटा। OLD का जो कॉम्बिनेशन है इसमें O क्या दे रहा है, O की लॉन्ग साउंड दे रहा है, फाइन बेटा। जैसे ओल्ड, उसके आगे ह लगाया, ह, ओल्ड, होल्ड, बोल्ड, फाइन, बोल्ड, कोल्ड, क, ओल्ड, कोल्ड, फ, ओल्ड, फोल्ड, ग, ओल्ड, गोल्ड, स, ओल्ड, सोल्ड, ट, ओल्ड, टोल्ड, स्क, ओल्ड, स्कोल्ड, फाइन। तो देखा हमने OLD का जो कॉम्बिनेशन है बेटा, OLD का, उसमें जो हमारा ये O है ये अपनी लॉन्ग साउंड दे रहा है। कौन सी साउंड दे रहा है बेटा, अपनी लॉन्ग साउंड दे रहा है। तो फिर इससे रिलेटेड ये वर्ड्स है बेटा। इस कॉम्बिनेशन में O के साथ जब L और D का, इन दोनों कॉन्सोनेंट का जो कॉम्बिनेशन आता है तो उसमें O हमें अपनी लॉन्ग साउंड देता है, फाइन। तो ये थे वर्ड बेटा, जैसे ओल्ड, होल्ड, बोल्ड, कोल्ड, फोल्ड, गोल्ड, सोल्ड, टोल्ड, स्कोल्ड, राइट। इनमें से बहुत सारे वर्ड्स के मीनिंग आपको पता होंगे बेटा। जिसके वर्ड्स के मीनिंग नहीं पता है उसके फाइंड आउट करिए, इससे आपकी वोकैबुलरी भी अच्छी हो जाएगी, आपकी रीडिंग भी अच्छी हो जाएगी, ठीक है बेटा। तो आज हमने किया इन तीनों का कॉम्बिनेशन, फाइन बेटा। नेक्स्ट वीडियो में हमारे जो ये 5 जो हमारे बचे हैं बेटा, इसको मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, इससे रिलेटेड वर्ड्स बताऊंगी, और इनका अगर कोई एक्सेप्शंस हैं कि जिसमें वो ओ का शॉर्ट साउंड दे रहे हैं कि लॉन्ग साउंड दे रहे हैं, वो भी हम करेंगे बेटा, ठीक है। तब तक के लिए बेटा इन वर्ड्स को रिवीजन करिए, इनके मीनिंग्स फाइंड आउट करिए, अपनी वोकैबुलरी अच्छी करिए, अपना रीडिंग स्किल अच्छा करिए, ठीक है बेटा। तब तक मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय।